कभी सोचा आखिर ये हिचकी किस लिए और अचानक से ही क्यों आने लगती है? और फिर तो सुनो, तुम्हारे चेस्ट के नीचे एक मसल्स होती है डायफ्राम, डायग्राम नहीं डायफ्राम। ये तुम्हारे सांस को कंट्रोल करती है। मतलब जब तुम सांस लेते हो तो ये डायफ्राम फूलता और सिकुड़ता रहता है। लेकिन जब तुम ठूस के खाते हो या अचानक से जल्दी जल्दी करने लगते हो कोई काम, तो ये मसल टाइम पे फूल और सिकुड़ नहीं पाती और बस ये हिचकी आना शुरू। और तुमको लगता है कि अरे लगता है कि वो मुझको याद कर रही है, पर असल में ये तुम्हारे बॉडी का धोखा होता है।